आशीष भाई, आपका फोन आया है। आशीष भाई, आपका फोन आया है। वेलकम दोस्तों, मेरा नाम है आशीष आनंद। आनंद टेक रूम की एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कैसे हम अपने नाम की रिंगटोन बना सकते हैं। हमें किसी मिक्सिंग मास्टरिंग की ज़रूरत नहीं है, हमें किसी कीबोर्ड की ज़रूरत नहीं है और ये बिल्कुल फ्री मेथड है। आप अपने ही नाम की, आपका कुछ भी नाम हो, यहाँ पे ऑलमोस्ट सभी नाम की रिंगटोन जो है वो मिल जाती है। कुछ भी नाम हो आपका, आप उससे बहुत सारी रिंगटोन बना सकते हैं, अलग अलग सेंटेंस वाली रिंगटोन बना सकते हैं। तो आइए जानते हैं कैसे हम इसे कर सकते हैं। बिल्कुल फ्री मेथड है। सबसे पहले अपना ब्राउज़र खोल लेंगे। एक वेबसाइट है, उसको सर्च करेंगे। सबसे पहले लिखेंगे FDMR, फ्री डाउनलोड मोबाइल रिंगटोन, इसकी शॉर्ट फॉर्म है ये। सबसे पहले नंबर की वेबसाइट है, इसको खोल लेंगे और यही वो वेबसाइट है जहाँ से आप अपने नाम की कोई सी भी रिंगटोन बना सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल मेरा नाम आशीष है, तो मैं यहाँ पर अपना नाम टाइप करता हूँ सिंपली आशीष। मुझे आशीष की रिंगटोन चाहिए। दोस्तों, इस यहाँ से कोई सी भी रिंगटोन डाउनलोड करके मैं उसको प्ले करके आपको दिखाऊँगा। तो पहली वाली वेबसाइट खोल लेते हैं। सॉरी, यहाँ पे वो सिर्फ उसी का एग्जांपल था, इसलिए पहली वाली को रहने देते हैं। दूसरी वाली पे बहुत सारी रिंगटोन है, उसी की वेबसाइट, वही वाली वेबसाइट है लेकिन पेज दूसरा है। तो यहाँ पर जैसे आप देख रहे हो लिखा हुआ है आशीष प्लीज़ पिक योर फ़ोन, समवन कॉलिंग यू। दूसरे नंबर पे एक्सक्यूज़ मी आशीष प्लीज़ पिक अप माई कॉल। तीसरे नंबर पे प्लीज़ आशीष पिक अप द फ़ोन। फिर है आशीष जी फ़ोन रिसीव कीजिए ना, एक किस दूंगी। उसके बाद आशीष आपके चाहने वालों का फ़ोन है, आशीष भाई आपका फ़ोन आया है। तो मेरे को ये ठीक लग रहा है, मैं इसको डाउनलोड करूँगा। तो नाम पे क्लिक कर देने के बाद नीचे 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 ये रही डाउनलोड लिंक, इस पर क्लिक कर देंगे डाउनलोड के बटन पे। और ये देखो, आशीष भाई, आपका फोन आया है। आशीष भाई, आपका फोन आया है। है ना। यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे इसको, डाउनलोड। आशीष भाई, आपका फोन आया है। तो देखा आपने कितना आसान है। आपको कोई सा भी नाम हो, आप यहाँ पे सिंपली सर्च कर सकते हो। जैसे मैं एक नाम और सर्च करके आपको दिखाता हूँ। मान लीजिए आपका नाम है, क्या नाम होगा, सोनू। फॉर एग्जांपल कुछ भी नाम ले लो, बहुत सारे नाम है, सब नाम का रिंगटोन है यहाँ पे। तो ऐसी वेबसाइट, यहाँ पे आपका कोई सा भी नाम हो, फटाफट से जाइए। अगर आप अपने नाम की रिंगटोन बनाना चाहते हैं, यहाँ पे सर्च करें अपना नाम और आपके नाम के ढेर सारी रिंगटोन आ जाएगी। कोई सा भी उठाइए, रिंगटोन लगाइए। वीडियो लाइक करने के बाद चैनल जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। आपका चैनल है, आप सपोर्ट नहीं करोगे तो कौन करेगा। तो इस वीडियो में आपने देखा कि कैसे वेबसाइट से आप अपनी नाम की बहुत सारी रिंगटोन बना सकते हो। दोस्तों, इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए अलग अलग प्लेटफॉर्म पर, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, ट्विटर पे, इंस्टाग्राम पे, जहाँ जहाँ आपका अकाउंट है वहाँ इस वीडियो को शेयर कीजिए। थैंक यू दोस्तों।